जिस आदमी को सबसे ज्यादा भड़काया जाएगा वहाँ पे आज मौका नहीं होगा। सब मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह उसका काम को नहीं पाना करना, अल्लाह उसका काम को नहीं पाना करना, जितने भी दिन का काम करने वाले अल्लाह सबको इस्लाम हासिल करना, अल्लाह सबको इस्लाम अता करना, दुआकारी से दिखलाने से हमें बनाने और अल्लाह सबको पाना करना, अल्लाह सबको पाना करना, अल्लाह दीन से अपने रसूल इलाज को हम शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह उनको शुक्र मानते हैं, अल्लाह